हेलो नमस्ते, अ वेरी गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग। मेरा नाम है स्वामी मोहन शर्मा और आप देख रहे हैं द ड्राइंग हाउस। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वन ऑफ द लेटेस्ट रिलीजेस फ्रॉम होली काउ एंटरटेनमेंट, द लास्ट असुरन वॉल्यूम 2। और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि आज हमने बैकग्राउंड को थोड़ा डेफिनेटली डिफरेंट कर दिया है। वी आर समवेयर आउट, हम देहरादून की बहुत ही हसीन वादियों में आज आए हुए हैं और हमने सोचा कि आज की कॉमिक बुक रिव्यू क्यों ना बाहर निकल के की जाए, जब हम इतने खूबसूरत शहर में रहते हैं जहाँ का एटमॉस्फेयर, जहाँ की आबो हवा, जहाँ का एनवायरमेंट इतना काबिल तारीफ है, इतना खूबसूरत है। तो मुझे लगा कि इट विल बी मच बेटर इवन फॉर द व्यूअर्स टू हैव अ डिफरेंट लोकेशन। आखिर 1000 सब्सक्राइबर्स हुए हैं भाई, सो लेट्स गेट स्टार्टेड। Talking about Holy Cow Entertainment, one of the most professional comic book publications right now in India definitely is Holy Cow Entertainment. Vivek Goyal, the publisher of Holy Cow Entertainment, definitely has earned our respect as a reader. मुझे लगता है कि the entire team of Holy Cow Entertainment, these guys are like artistic monks. They are working day in, day out. वो अपने किसी हिडन डंजन में बैठे रहते हैं, आर्टवर्क्स बनाते हैं और वन आफ्टर द अदर अमेजिंग आर्ट पीसेस हमको देते हैं। द लास्ट असुरन वॉल्यूम 2, क्वेस्ट फॉर द मून पेड, इज़ अ सीक्वल पार्ट टू द लास्ट असुरन वॉल्यूम 1। और मैं समझता हूँ कि देश कैरेक्टर को समझने के लिए अगर आपको इस कॉमिक बुक को खरीदना है, पढ़ना है, तो डेफिनेटली इसको समझने के लिए आपको उसका फर्स्ट वॉल्यूम भी खरीदना पड़ेगा, विच इज़ अगेन सुपर्ब। One of the coolest things about this comic book, what I have noticed is the crossovers. Jis tarike se, heads off to Ashwin Kalmane, who is bringing all these characters together, our very own, very favorite Aghori, along with Desh, aur jis tarike se unko milaya gaya hai, main sirf itna hi kahunga ki the entire artwork, main sabse pehle story ke bare mein baat karna chahunga, Ashwin Kalmane, who has written the story. We are so fortunate and proud to say that the drawing house had the privilege of calling him on the channel and having an interview, an online interview with him few months back. Aur main kahunga ki along with time, jis tarike se ek artist along with time improve karta hai apni artwork mein, I suppose ek story writer bhi, ek writer bhi apni kahaniyon mein, apni imagination mein kisi ek specific publication ke sath jab kaam kar raha hota hai, us publication ki jab wo pulse ko pakad leta hai, to kahin na kahin he or she knows how to create the stories and what exactly is that key point that is the most attractive thing about that publication. Whatever he creates, that is so amazing. I mean, jab maine is comic book ko padha, there are certain panels, especially during the end of the story, kahani itni behtareen ho jati hai. I mean, after such a long time, mere ko wow factor feel kiya when I was flipping the pages, और मेरा मुंह भी ओपन हो गया कि ओ नो, ये होने वाला है कहानी में। सो डेफिनेटली ऐसे एलिमेंट्स हैं। फाइट सीक्वेंसेस को, एक्शन सीक्वेंसेस को ब्यूटीफुली इलस्ट्रेट किया गया है गौरव श्रीवास्तव, द कॉमिक बुक इलस्ट्रेटर हु हैज बीन वर्किंग विद होली काउ एंटरटेनमेंट फॉर आई डोंट नो हाउ मेनी ईयर्स, मे बी 7-8 ईयर्स, आई एम नॉट श्योर अबाउट दिस, बट गौरव श्रीवास्तव अलॉन्ग विद विवेक गोयल, दीज गाइज आर क्रिएटिंग epic stories and illustrating them so nicely. मैं जितना बोलूँगा उतना कम है उनकी तारीफ में। गौरव श्रीवास्तव has been attached with Holy Cow Entertainment और अभी तो कुछ महीनों पहले ही जिस तरीके से the art of गौरव श्रीवास्तव नाम से एक book निकाली गई, जिसमें गौरव श्रीवास्तव के art को, जो कुछ भी उन्होंने Holy Cow Entertainment के लिए publish किया है, जो कुछ भी उन्होंने Holy Cow Entertainment के लिए बनाया है, जिस तरीके से वो दिखाया गया था, this definitely shows the strong bond between the publisher and the artists and the writers. Heads off to the entire team. The story continues so exactly from where they left in the very first volume. और कहानी जिस तरीके से आगे आगे बढ़ रही है, हम देश के कैरेक्टर को, देश की साइकोलॉजी को और उसके कहीं ना कहीं उसके बैकग्राउंड स्टोरी को कहीं ज़्यादा बेहतर जान पा रहे हैं। जिस तरीके से देश की ओरिजिन स्टोरी की कुछ झलकियाँ हमें दी गई हैं, जिस तरह बताया गया है, आई थिंक दिस इज़ नो सरप्राइज़ बिकॉज ये चीज़ ऑलरेडी इंटरनेट पे, फेसबुक कम्युनिटीज़ में दिखाई जा चुकी है। देयर इज़ अ स्पेसिफिक पैनल जहाँ पे दिखाया जा रहा है कि देश इज़ रोमिंग अराउंड समवेयर विद अ टॉर्च और सामने वो एक बहुत एपिक, बहुत बड़ी एक स्टैचू देखता है ऑफ लॉर्ड शिवा, और लॉर्ड शिवा को थामा हुआ है रावण ने, और ये रावण वही रावण है जिसे हम जानते हैं इन रावणायन। जिस तरीके से देश की स्टोरी के साथ में इस एपिक कैरेक्टर रावण को जोड़ा गया है, दैट्स इट, आई मीन इट्स माइंड ब्लोइंग, दैट्स इट। प्रसाद पटनायक एंड नवल थानावाला,
these guys are also doing such an amazing job of coloring these illustrations. Is comic book ke illustrations, iski coloring is superb, iska overall presentation is amazing, and along with that, jis tarike se pages ki quantity di gayi hai, along with the pricing, even that is amazing. I think the comic book is for $6.99. So at the end, मैं यही कहना चाहूँगा सभी रीडर्स से, होली काउ एंटरटेनमेंट विदाउट अ डाउट इज़ वन ऑफ द ब्राइटेस्ट एंड डेफिनेटली द फ्यूचर ऑफ इंडियन कॉमिक बुक पब्लिकेशंस. विवेक गोयल अलॉन्ग विद द एंटायर टीम ऑफ आर्टिस्ट वर्किंग फॉर हिम एंड फॉर द पब्लिकेशन हैज़ डन वंडर्स. हम आज से कुछ साल पहले जब कहते थे कि शायद इंडियन कॉमिक बुक पब्लिकेशन का कोई फ्यूचर नहीं है, हम ना केवल उसके फ्यूचर को देख रहे हैं बल्कि उसके प्रेजेंट को बेनतहा इंजॉय कर रहे हैं. मैं यही कहना चाहूँगा कि आप इस कॉमिक बुक को डेफिनेटली खरीदिए, पढ़िए और इस कॉमिक बुक को इंजॉय कीजिए. दिस कॉमिक बुक्स डेफिनेटली डिजर्व्स टू बी इन योर कलेक्शन. सो एट द एंड, थैंक यू सो वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. इफ यू हैव वॉच्ड इट, देन प्लीज लाइक इट, सब्सक्राइब टू द चैनल, शेयर द वीडियो विद अदर्स सो दैट अदर्स कैन नो अबाउट द चैनल. एंड वंस अगेन, थैंक यू सो वेरी मच फॉर 1,000 सब्सक्राइबर्स. थैंक यू सो वेरी मच. गुड बाय.